अस्सलाम वालेकुम। आज एक इम्पोर्टेंट टॉपिक मैं डिस्कस करना चाह रहा था कि हमारी गर्दन में हम जब भी दर्द महसूस करते हैं या तनाव महसूस करते हैं, हम गर्दन को ज़ोर से झटकते हैं, कभी इस तरफ झटकते हैं, कभी ऐसे झटकते हैं, तो वक्ती तौर पे तो हमें सुकून, रिलैक्सेशन महसूस होती है, लेकिन ये किस हद तक ख़तरनाक हो सकता है, वो मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, अब हमारी गर्दन जो है, वो काफ़ी सारी कॉम्प्लेक्स और वाइटल स्ट्रक्चर्स पड़े होते हैं। इसमें छोटे-छोटे लिगामेंट्स होते हैं, जो कि मोहरों के दरमियान गर्दन के पड़े होते हैं, ठीक है? ऐसे ज़ोर से झटकने से क्या होता है कि उनका टियर हो सकता है। टियर होने से आपकी गर्दन अनस्टेबल हो सकती है, ठीक है? इसके साथ ही पीछे नर्व रूट्स भी निकल रही होती हैं इनमें से, वो भी दब सकती हैं। अगर आप बहुत ज़ोर से झटकेंगे गर्दन को तो वो दबेंगी, तो उससे क्या होगा कि बाजू सुन्न हो सकते हैं, बाजू में कमज़ोरी महसूस हो सकती है। इसके अलावा वेसल्स कुछ खून की नालियाँ जा रही होती हैं, जिसको इम्पोर्टेंट नाली वर्टिब्रल आर्टरी एक जा रही होती है, बहुत ज़ोर से झटकने से वो डैमेज हो सकती है, उसकी वजह से फ़ालज जैसी संगीन बीमारी हो सकती है। इसके अलावा आप गर्दन के मोहरों का पहले से मसला है अगर, ठीक है? या उसमें जॉइंट्स में सोज़िश है, तो वो भी और मज़ीद मुश्किल में आप आ सकते हैं और मज़ीद दर्द उससे बढ़ सकता है। तो जब भी आप गर्दन में दर्द या तनाव महसूस करें, तो आप अपने किसी कंसल्टेंट न्यूरोसर्जन या डॉक्टर के पास जाके प्रॉपर इवैल्यूएट करवाएँ, ताकि वो आपको फिज़ियोथेरेपी समझाए या आपके सोने का पोस्चर समझाए या व्हाटएवर वो आपको देख के इवैल्यूएट करके जो भी इलाज करे, तो आप किसी डॉक्टर से रिव्यू करने के बाद आप इसके ऊपर आएँ और खुद से आप इसको झटकेंगे या चटकेंगे कि तो उससे आपकी जो बीमारी है, वो मज़ीद बढ़ सकती है ठीक होने के बजाय। तो आप मुश्किल किस्म के किसी डैमेज का शिकार हो सकते हैं। तो इन सब चीज़ों से आपने अवॉइड करना है, ठीक है? अपना और अपने प्यारों का ख़्याल रखें और ये मैसेज आप लाज़मी लोगों तक पहुँचाएँ। थैंक यू।